बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? होप यू ऑल आर फाइन बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह। एंड द टॉपिक वी आर गोइंग टू डिस्कस इज कंट्रोल ऑफ वाटर एंड सॉल्यूट, दैट मींस ऑस्मो रेगुलेशन एंड द एक्सक्रीशन। यू वेल नो अबाउट द डेफिनेशंस ऑफ ऑस्मो रेगुलेशन एंड एक्सक्रीशन। लेट अस रिवाइज द डेफिनेशन ऑफ एक्सक्रीशन। एक्सक्रीशन इज टू एलिमिनेट। इट कैन बी डिफाइंड एज ब्रॉडली elimination of the metabolic waste product from the animal's body. animal's body से waste product की removal को जो है हम excretion कहते हैं। these products include carbon dioxide and water, which cell respiration primarily produces. excess nitrogen which is produced as ammonia for deamination of amino acid, and the solutes that are the various ions. so excretion is the elimination of metabolic waste product from the body of animals is called excretion, and these excretory products are or waste products are carbon dioxide, water, excess nitrogen that is in the form of ammonia and solutes. carbon dioxide and water are produced by respiration, and ammonia is produced by the deamination of amino acids. this is the definition of excretion. Next is the osmoregulation, that is the excretion of nitrogenous waste is usually associated with the regulation of water and the solute. पानी और solutes का balance जो है वो depend करता है, उसको जो है हम कहते हैं। and the excretion of nitrogenous waste is usually associated with the regulation of water and the solute, that is the ionic balance by physiological process that is called the osmoregulation. In other words, the regulation of water and solutes and solute balance in the body is called the osmoregulation. Osmoregulation is necessary for all of the animals, and the classification of animals on the basis of osmoregulation. Some animals are osmoconformers and some are the osmoregulators. If the osmotic concentration of the body fluids of an animal equals to that of the medium, the animal's environment, the animal is said to be the osmoconformer. When the osmotic concentration of the animal changes with the environment, so does that the animal's body fluids. Obviously, this type of osmoregulation is not efficient and has limited the distribution of those animals using it. In contrast, the animals that maintains its body fluids at the different osmotic concentrations from that of the surrounding environment is called the osmoregulator. Osmoconformers ऐसे हैं जिनका जो है osmotic concentration of body fluids जो है वो environment से जो है match करती है, उनको regulate करने की ऐसे ज़रूरत नहीं पड़ती, तो उसको osmoconformers कहेंगे. examples जो है और उनकी hag fishes होती है. और ऑस्मोरेगुलेटर्स जो होते हैं जो कि अपनी बॉडी को, बॉडी फ्लूइड्स को डिफरेंट ऑस्मोटिक कंसंट्रेशंस पे जो है मेंटेन करते हैं दैट ऑफ द सराउंडिंग से, सराउंडिंग एनवायरनमेंट की निस्बत, तो उसको जो है हम ऑस्मोरेगुलेटर्स कहेंगे. एग्जांपल्स इसकी मैरीन एनिमल्स हैं, फ्रेश वाटर एनिमल्स हैं, एंड द लैंड एनिमल्स हैं. एनिमल्स लिविंग इन द सी वाटर, फर्स्ट ऑफ ऑल मेरीन इन्वायरमेंट में देख लेते हैं. लिविंग इन द सी वाटर हैव बॉडी फ्लूइड्स विद एन ऑस्मोटिक कंसनट्रेशन दैट इज़ अबाउट अ थर्ड लेस देन द सराउंडिंग सी वाटर, एंड वाटर टेंड्स टू लीव द बॉडी कॉन्टीन्यूसली. इसमें क्या होता है कि जो आपने ख़ुद देखा है कि मेरीन इन्वायरमेंट जो है या सी वाटर, ओशन का जो पानी है सी वाटर, वो ज़्यादा नमकीन होता है, यानी यू कैन से वो हाइपर ऑस्मोटिक होता है और बॉडी जो है वो हाइपो ऑस्मोटिक होती है. सो पानी जो है वो लीव करने की ट्राई करता है, वो लीव कर देता है बॉडी को. टू कंपनसेट फॉर दिस प्रॉब्लम, इस प्रॉब्लम से बचने के लिए मेकानिजम्स आर इवॉल्व इन दीज एनिमल्स टू कंजर्व वाटर एंड प्रिवेंट डिहाइड्रेशन. नेक्स्ट इज़ द फ्लूइड्स ऑफ द फ्रेश वाटर एनिमल्स आर हाइपर ऑस्मोटिक टू देयर एनवायरनमेंट. Therefore, water is continually enter into the bodies. Marine environment के अंदर पानी बाहर जाने की try करता है, यानी पानी जो है वो लीव करता है, while in case of the fresh water environment, पानी जो होता है वो enter होने के try में होता है, यानी पानी continuously enter करता है bodies के अंदर. तो इस और इसके लिए
वो इवॉल्व करते हैं मेकानिज़म ताकि जो एक्सेस वाटर को जो है सक्रीट आउट किया जा सके, एक्सक्रीट किया जा सके। वेल इन केस ऑफ द लैंड एनिमल्स हैव ए हायर कंसनट्रेशन ऑफ वाटर इन दर बॉडी फ्लूड्स दैन इन द सराउंडिंग एयर, सो दस दे लूज वाटर टू एयर बाय एवेपोरेशन। एवेपोरेशन के थ्रू जो है पानी बाहर निकाला जाता है इसके अंदर। सो हमारे पास जो है ऑस्मो रेगुलेटर्स के अंदर हमने 3 एग्जांपल्स पढ़ी हैं। मैरीन एनवायरनमेंट के अंदर हमने कहा कि जो कंसंट्रेशन है, ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन है मैरीन एनिमल्स की, उनकी जो है यू कैन से वो के हाइपोस्मोटिक एज कम्पेयर टू द हाइपरोस्मोटिक वाटर। सो वाटर जो है वो लॉस ऑफ वाटर जो है वो इसके अंदर होता है, तो पानी जो है कॉन्टीन्यूसली जो है वो लीव करता है बॉडी को। इसके लिए जो है वो उन्होंने मेकानिज़म बनाए हैं कंजर्व वाटर के लिए और डिहाइड्रेशन से बचने के लिए। फ्रेश वाटर जो है वो एनिमल जो है हाइपरोस्मोटिक हैं, वाइल जो इन्वायरमेंट है वो हाइपोस्मोटिक है। सो वाटर जो है वो एंटर करता है बॉडी के अंदर, सो एक्सेस वाटर को जो है वो एक्सक्रीट आउट किया जाता है। लैंड एनिमल्स के अंदर कंसनट्रेशन ऑफ वाटर जो है बॉडी फ्लूड्स के अंदर ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू द सराउंडिंग वाटर, सो इवेपोरेशन के थ्रू जो है वाटर जो है वो लॉस्ट हो जाता है। मे यूज़ कॉन्सिडरेबल अमाउंट्स ऑफ वाटर टू डिस्पोज ऑफ वेस्ट। द फार्म एंड द फंक्शन ऑफ ऑर्गन्स और द सिस्टम दैट आर एसोसिएटेड विद एक्सक्रीशन एंड ऑस्मोरेगुलेशन आर रिलेटेड बोथ टू द एनवायरमेंटल कंडीशन, साल्ट वाटर, फ्रेश वाटर और द टेरेस्ट्रियल, एंड टू द बॉडी साइज, स्पेशली द सर्फेस टू वॉल्यूम रेशो ऑफ द एनिमल। नेक्स्ट टॉपिक, इनवर्टिब्रेट एक्सक्रीटरी सिस्टम्स। We have studied the invertebrate excretory system in case of the invertebrate section. Aquatic invertebrates occur in the wide range of media from freshwater to markedly hypersaline water, salt lakes. Generally, the marine invertebrates have about the same osmotic concentration as seawater. So they are osmoconformers. This avoid any needs to osmoregulate. Most water and ions are gained across the integument via gills or by drinking or in food. Ions and waste are mostly lost by diffusion through the integument, gills or the urine. या तो invertebrates osmoconformers है या जो है वो diffusion के through जो है वो ये maintain करते हैं water और ions जो है वो integument के through, gills के through drinking करते हैं या food में लेते हैं और डिफ्यूजन के थ्रू जो है वो बैलेंस किया जाता है। फ्रेश वाटर इन्वर्टिब्रेट्स जो हैं आर स्ट्रॉन्ग ऑस्मो रेगुलेटर्स बिकॉज इट इज़ इम्पॉसिबल टू बी आइसोस्मोटिक विद द डाइल्यूट मीडिया। एनी वाटर गेन इज यूजली इलिमिनेटेड एज यूरिन। अ नंबर ऑफ इन्वर्टिब्रेट टैक्सा हैव मोर और लेस सक्सेसफुली इनवेडेड टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स। द मोस्ट सक्सेसफुल टेरेस्ट्रियल इन्वर्टिब्रेट्स आर द आर्थ्रोपोड्स, particularly the insects, spiders, scorpions, ticks, mites, centipedes and the millipedes. Aquatic media से वो terrestrial media में जो है वो shift हुए हैं। इनके अंदर especially जो है वो arthropods जो हैं वो ज़्यादा important हैं, जिन्होंने occupy किया है terrestrial environment को। Overall the water and ion balance of the terrestrial invertebrates is quite different from that of the aquatic animals because terrestrial invertebrates face limited amount of water एंड वाटर लॉस बाई एवेपोरेशन फ्राम द इंटेगमेंट। उनको जो है एक पानी की लिमिटेड क्वान्टिटी मिलती है, सप्लाई मिलती है। सेकेंड वन जो है उनको एवेपोरेशन के थ्रू जो है उनके अंदर वाटर जो है वो मुसलसल लॉस हो जाता है। दो प्रॉब्लम्स जो है उनके होते हैं, एक पानी की शॉर्टेज, सेकेंड वाटर लॉस बाय द एवेपोरेशन फ्राम देयर इंटेगमेंट। सम ऑफ द इन्वर्टिब्रेट एक्सक्रीटरी मेकानिज्म आर एज फेलोज। फर्स्ट ऑफ ऑल द कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स डोगीज आ गए एंड मेरीन इन्वर्टिब्रेट दैट इज़ अ प्रोटोजोन, इडेरियंस, इकाइनोडर्म्स एंड द स्पॉन्जेस डू नॉट हैव स्पेशलाइज्ड एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स बिकॉज वेस्ट सिंपली डिफ्यूज इनटू द सराउंडिंग आइसोस्मोटिक वाटर। बट इन केस ऑफ सम फ्रेश वाटर स्पीशीज, सेल्स ऑन द बॉडी सर्फेस एक्टिवली पम्प आइंस इनटू द एनिमल। मैनी फ्रेश वाटर स्पीशीज प्रोटोजोआ एंड स्पॉन्जेस हाउएवर हैव अ specific type of vacuole that are called the contractile vacuole that pump out the excess water. Contractile vacuoles are energy requiring devices that expel excess water from the individual cells exposed to hyposmotic environments.
कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल जो हैं एनर्जी यानी उनके काम करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है और एक्सपेल करते हैं पानी को, एक्सेस पानी को फ्रॉम द इंडिविजुअल सेल से। कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल में जल्ली का इसके अंदर प्रोटोजोन और स्पॉन्जिस के अंदर जो है वो ज़्यादा दिखाए गए हैं। और फिगर जो है 28.9 के अंदर देखें, ये कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल का स्ट्रक्चर बनाया गया है। द फोटोग्राफ शोइंग द लोकेशन ऑफ टू कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स ब्लैक एरोज इन स्टेन्ड पैरामीशियम। नोटिस दैट द स्मॉल ट्यूब्यूल्स सराउंडिंग ईच वैक्यूल, स्मॉल ट्यूब्यूल्स हैं जिन्होंने ईच वैक्यूल को जो है वो क्या किया हुआ है, वैक्यूल्स को कवर किया हुआ है, वैक्यूल्स के इर्द गिर्द हैं। एंड दिस ट्यूब्यूल्स कलेक्ट वाटर एंड डिलीवर इट टू द कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स विच एक्सपेल्स द फ्लूइड थ्रू अ पोर। ये दो बनाए गए हैं आपके पास कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल से दिखाए गए हैं इसके अंदर। नेक्स्ट इज द प्रोटोनेफ्रीडिया, वी हैव ऑल डिस्कस्ड इन द इनवर्टिब्रेट सेक्शन। ऑल द फ्यू ग्रुप ऑफ मेटाजोअन इनवर्टिब्रेट पोजेस नो नॉन एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर, मोस्ट हैव नेफ्रीडिया नेफ्रोस किडनी सिंगुलर नेफ्रीडियम दैट सर्व फॉर एक्सक्रीशन ऑस्मो रेगुलेशन और द बोथ। प्रोबेबली द अर्लीस्ट टाइप ऑफ नेफ्रीडियम टू अपियर इन द एवोल्यूशन ऑफ एनिमल्स वाज द प्रोटोनेफ्रीडियम, सबसे पहले जो अपियर हुआ था दैट वाज प्रोटोनेफ्रीडियम, फर्स्ट नेफ्रीडियम यू कैन से, प्रोटोज मीन फर्स्ट नेफ्रीडियम। अमंग द सिंपलेस्ट ऑफ द प्रोटोनेफ्रीडियम आर द फ्लेम सेल सिस्टम सच एज दोज इन द रूटिफर्स, सम एनिलिड्स, लार्वल मोलस्क एंड सम फ्लैट वर्म्स। द प्रोटोनेफ्रीडियल एक्सक्रीटरी सिस्टम इज कंपोज्ड ऑफ नेटवर्क ऑफ एक्सक्रीटरी कैनाल्स दैट ओपन टू द आउटसाइड ऑफ द बॉडी थ्रू एक्सक्रीटरी पोर्स। बल्ब लाइक फ्लेम सेल्स आर लोकेटेड अलोंग द एक्सक्रीटरी कैनाल्स, फ्लूइड फिल्टर्स इनटू द फ्लेम सेल फ्रॉम द सराउंडिंग इंटरस्टीशियल फ्लूइड एंड बीटिंग सीलिया प्रोपेल द फ्लूइड थ्रू द एक्सक्रीटरी कैनाल्स एंड आउट ऑफ द बॉडी थ्रू एक्सक्रीटरी पोर। फ्लेम सेल सिस्टम फंक्शन प्राइमरली इलिमिनेटिंग एक्सेस वाटर, नाइट्रोजनस वेस्ट सिंपली डिफ्यूज अक्रॉस द बॉडी सर्फेस इन टू द सराउंडिंग वर्ल्ड। सो फ्लेम सेल सिस्टम फंक्शन प्राइमरली इन इलिमिनेटिंग द एक्सेस वाटर। नेफ्रीडिया यू कैन से दीज आर द लिटल किडनीज, दीज आर प्रेजेंट द एनलिडा रूटिफर्स एंड द लार्वल मोलस्क्स। हियर डायग्राम 28.10 प्लेनेरिया इज शोन दैट इज प्रेजेंट द टर्बल एरिया। ए में देखें द सिस्टम lies in the mesenchyme and consists of a network of fine tubules that run along the length of the animal on each side. You can watch this. And open on the surface, open to the surface by minute excretory pore that is called the nephridiopore. B is the numerous fine side branches from the tubules originating the mesenchyme in enlargements called the flame cell. And you can see the flame cell consisting of cilia and fenestrations are present, part of the fluid hai. Then jo hai, here the path of the fluid, fenestration openings are present, ye path of fluid andar enter ho raha hai, cell of the tubule wall hai, then tubule lumen hai aur ye flame cell hai jiske paas nucleus maujood hai protuberance ki form mein, और ये नेफ्रीडियोपोर है, नेफ्रीडियोपोर से जो है वो बाहर आउटसाइड चला जाता है। दिस डायग्राम फर्दर एक्सप्लेन्स द एक्सक्रीटरी सिस्टम इन केस ऑफ द प्लेनेरिया। हेयर न्यूक्लियस इज शोन एंड देन साइटोप्लाज्म इज शोन हेयर एंड सीलिया और यू कैन सी द फ्लेम फ्लिकरिंग फ्लेम की तरह ये लगता है जब, और इसलिए इसको जो है फ्लेम सेल का नाम दे दिया गया। और इंटरस्टिशियल फ्लूइड की मूवमेंट दिखाई गई है, एक्सक्रीटरी डक्ट दिखाई गई है देन, और ये एक सिंगल की बात की गई और यहाँ पे फ्लेम सेल जो है यूनिट के तौर पे दिखाया गया है। प्रोटोनेफ्रीडियल नेटवर्क दिखाया गया प्लेनेरिया के अंदर, देन जो है नेफ्रीडियोपोर जो है वो दिखाया गया जहाँ से जो है वो आउटसाइड ओपन हो रहा है। पहला जो है वो प्लेनेरिया
के अंदर पूरी पूरा यूनिट दिखाया गया है, देन जो है उसके पास पोर्शन ऑफ बी के अंदर एक्सक्यूटरी ऑर्गन जो है वो दिखाया गया है. नाउ सेकेंड इज़ द मेटानेफ्रीडिया. मेटानेफ्रीडिया सम मोर एडवांस फॉर्म ऑफ द नेफ्रीडिया और यू कैन से लिटिल किडनीज. मेटानेफ्रीडिया मोर एडवांस टाइप ऑफ सेक्रेटरी स्ट्रक्चर एक्सक्यूटरी स्ट्रक्चर अमंग द इन्वर्टिब्रेट्स. दिस इज अ मेटानेफ्रीडियम. मेटा बियॉन्ड नेफ्रीडियम. प्रोटोनेफ्रीडिया एंड द मेटानेफ्रीडिया हैव क्रिटिकल स्ट्रक्चर डिफरेंसेज. बोथ ओपन टू द आउटसाइड बट मेटानेफ्रीडिया आल्सो ओपन इंटरनली टू द बॉडी फ्लूइड्स एंड आर मल्टी सेलुलर. वो आउटसाइड खुलता है और ये अंदर की तरफ भी ओपन हो जाता है. मोस्ट एनिलिड्स सच एज कॉमन अर्थवर्म एंड ए वराइटी ऑफ अदर इन्वर्टिब्रेट्स हैव अ मेटानेफ्रीडियल एक्सक्यूटिव सिस्टम. रिकॉल दैट द अर्थवर्म बॉडी इज डिवाइडेड टू सेगमेंट्स. यू वेल नो द अर्थवर्म बॉडी सेगमेंटेड एंड ईच सेगमेंट हैज़ अ पेयर ऑफ मेटानेफ्रीडिया. ईच मेटानेफ्रीडियम बिगेंस विद अ सीलेटेड फनल दैट इज कॉल्ड द नेफ्रोस्टोम दैट ओपन्स फ्रॉम द बॉडी कैविटी ऑफ द सेगमेंट इनटू द कॉइल ट्यूब्यूल. As beating cilia move the fluid through the tubule, a network of capillaries surrounding the tubule reabsorbs and carries away the ions. Each tubule leads to the enlarged bladder that empties to the outside of the body through an opening that is called the nephridiopore. So, earthworm के अंदर जो है segmented body है और हर segment के अंदर जो है pair of metanephridia मौजूद हैं. हर metanephridia जो है begin कर रहा है with the ciliated funnel that is called the नेफ्रोस्टोम और जो है बॉडी कैविटी के सेगमेंट के अंदर खुल रहा है कॉइल ट्यूब्यूल के अंदर. एंड बीटिंग सीलिया की वजह से फ्लूइड जो है वो मूव करता है ट्यूब्यूल के अंदर और ट्यूब्यूल्स के गिर्द जो है कि पिलरीज का नेटवर्क है जो कि रीअब्जॉर्ब कर लेती हैं स्पेसिफिक सब्सटेंसेस को और आइंस को जो है ले जाती हैं. और हर ट्यूब्यूल जो है वो लीड करती है इन लार्ज ब्लैडर के अंदर जो कि आउटसाइड द बॉडी जो है एम्पटाइज होता है एक पोर के थ्रू. दैट पोर इज कॉल्ड द नेफ्रीडियोपोर. सो द एक्सक्यूटरी सिस्टम ऑफ मोलस्क इंक्लूड्स द प्रोटोनेफ्रीडिया इन लार्वा स्टेजेस एंड मेटानेफ्रीडिया इन द एडल्ट. सो मेटानेफ्रीडिया आल्सो रेगुलेट द वाटर कंटेंट इन द सिलोमिक फ्लूइड. नाउ द डायग्राम ऑफ 28.11 को देख लेते हैं इसके अंदर क्या बनाया गया है. Here the segmented body is shown. Earthworm metanephridium. The metanephridium opens by a ciliated nephrostome into the cavity of one segment. एक cavity के अंदर जो है nephrostome मौजूद है एक segment के अंदर. And the next segment contains the nephridiopore. You can say कि अगर हम कहें कि metanephridia दो unit पे consist कर रहा है एक नेफ्रोस्टोम है देन कॉइल ट्यूब्यूल ये दो यूनिट फिर तीसरा जो है नेफ्रीडियोपोर है. तो नेफ्रोस्टोम जो है वो एक सेगमेंट के अंदर होगा और नेफ्रीडियोपोर उसी यूनिट का जो है वो दूसरे सेगमेंट के अंदर होगा. द मेन ट्यूबुलर पोर्शन ऑफ द मेटानेफ्रीडियम इज कॉइल्ड एंड इज सराउंडेड बाय ए सीलियरी नेटवर्क. वेस्ट कैन बी स्टोर्ड इन द ब्लैडर बिफोर बीइंग एक्सपेल्ड टू द आउटसाइड. मोस्ट सेगमेंट कंटेन टू मेटानेफ्रीडिया. कुछ सेगमेंट्स के अंदर जो है दो मेटानेफ्रीडिया जो है वो हो सकते हैं. हियर द शोन सेगमेंट्स. नेफ्रोस्टोम इज प्रेजेंट इन वन सेगमेंट एंड नेफ्रीडियोपोर इज प्रेजेंट इन द अदर सेगमेंट्स ऑफ मेटानेफ्रीडियम. यू कैन सी नेफ्रोस्टोम इन वन पार्ट in one segment and nephridiopore is present in the other segment. Earthworm have a segmented body. तो earthworm की segmented body के अंदर जो इसका unit मौजूद है metanephridia का start हो रहा है नेफ्रोस्टोम से या nephridiostome से. nephridiostome जो है वो mouth की तरह है और ये सिलोमिक fluid से जो है वो draw करता है draw सिलोमिक fluid. फिर इसके बाद जो है ये open होता है एक कॉइल ट्यूब्यूल्स के अंदर. कॉइल ट्यूब्यूल्स के अर्थ ये जो है कि पिलरीज मौजूद होती हैं. यहाँ पे जो है साइट ऑफ रीअब्जॉर्प्शन भी है और ट्यूबलस सेक्रीशन भी है. देन जो है कॉइल ट्यूब्यूल्स ओपन्स इनटू द ब्लैडर एंड ब्लैडर ओपन्स टू द आउटसाइड बाय मींस ऑफ ए नेफ्रीडियोपोर.
सो जो है क्या होता है कि ये सिगमेंटेड बॉडी के अंदर एक के अंदर जो है एज शोन इन द डायग्राम कि एक के अंदर जो है नेफ्रोस्टोम मौजूद है तो दूसरे के अंदर जो है आपको नज़र आते हैं नेफ्रिडियोपोर। और ये जो है आपके पास कैपिलरीज इंपॉर्टेंट हैं, सेप्टम मौजूद है जो कि सेगमेंट को अलग कर रहा है, ब्लैडर है एंड नेफ्रिडियोपोर है। इज एंटीनल ग्लैंड्स और द मैगजिली ग्लैंड्स, एंटीनल ग्लैंड्स एंड मैगजिली ग्लैंड्स इन सम क्रस्टेशियन दैट हैव गिल्स नाइट्रोजनस वेस्ट आर रिमूव्ड बाय सिंपल डिफ्यूजन थ्रू द गिल्स। मोस्ट क्रस्टेशियन रिलीज अमोनिया ऑल्दो दे आल्सो प्रोड्यूस सम यूरिया, यूरिक एसिड एज अ वेस्ट प्रोडक्ट। दस द एक्सक्यूटिव ऑर्गन ऑफ फ्रेश वाटर स्पीशीज मे बी मोर इन्वॉल्व विद द रीअब्सॉर्प्शन ऑफ आयंस एलिमिनेशन ऑफ वाटर देन विद द डिस्चार्ज ऑफ नाइट्रोजनस वेस्ट। सो द एक्सक्यूटिव ऑर्गन इन सम क्रस्टेशियन दैट इज द क्रे फिश एंड द क्रैब्स आर द एंटीनल ग्लैंड्स और द ग्रीन ग्लैंड्स बिकॉज ऑफ देयर लोकेशन नियर द एंटीना एंड दे हैव ग्रीन कलर सो दे आर ऑल्सो कॉल्ड द ग्रीन ग्लैंड्स। फ्लूड फिल्टर्स इन टू द एंटीनल ग्लैंड फ्राम द हीमोसील, हीमोसील से जो है फ्लूड जो है फिल्टर होगा ग्रीन ग्लैंड के अंदर या एंटीनल ग्लैंड के अंदर। हीमोलिम्फ प्रेशर फ्राम द हार्ट इज द मेन ड्राइविंग फोर्स फॉर द फिल्ट्रेशन। मेरीन क्रस्टेशन हैव ए शॉर्ट नेफ्रिटिक कैनाल एंड प्रोड्यूस यूरिन दैट इज आइसोस्मोटिक टू देयर हीमोलिम्फ। द नेफ्रिटिक कैनाल इज लॉन्गर इन द फ्रेश वाटर क्रस्टेशन दैट अलाउज मोर सरफेस एरिया फॉर द आयन ट्रांसपोर्ट एंड द डायग्राम ऑफ द एंटीनल ग्लैंड इज शोन इन द फिगर 28.12। एंटीनल ग्लैंड आर प्रेजेंट इन क्रे फिश एंड क्रैब्स, they are located near the antenna and they are green in color and fluid is filtered from the hemocele into the antenna gland and major driving force here is for the filtration is the pressure of the hemolymph from the heart and marine crustacean have nephridia canal that is very short and their urine is isosmotic their hemolymph while the freshwater crustacean have a nephridia canal that is very long that allows more surface area for the ion transports. Next is the maxillary glands. Maxillary glands in some crustaceans, melacostracans, crabs and shrimps and pill bugs has excretory organ that are near the maxillary segments and are termed as the maxillary gland because they are present at the base of the maxilla. You well know arthropods have some feeding structures, mouth parts that are modified according to their feeding habits. In maxillary, in एक उनमें से मैगजीला भी है। इन मैगजीलरी ग्लैंड्स फ्लूइड कलेक्ट्स विद इन द ट्यूब्यूल्स फ्रॉम द सराउंडिंग ब्लड ऑफ द हीमोसील एंड दिस प्राइमरी यूरिन इज मॉडिफाइड सब्सटेंशियली बाय सेलेक्टिव रीअब्सॉर्प्शन एंड सेक्रेशन एज इट मूव्स थ्रू द एक्सक्रीटरी सिस्टम एंड द रेक्टम एंड द डायग्राम 28.12 शोइंग द एंटीनल ग्लैंड नेक्स्ट इज द क्रस्टेशियन के अंदर मैक्सिलरी ग्लैंड्स को देख लें। मैक्सिला के साथ अटैच होते हैं सो मैक्सिलरी ग्लैंड्स कहलाते हैं। इन सम क्रस्टेशियन सम मेलाकोस्ट्राकन क्रैब्स एंड श्रिम्प्स एंड पील बग्स द एक्सक्यूटरी ऑर्गन्स आर नियर द मैक्सिलरी सेगमेंट्स एंड आर टर्म्ड मैक्सिलरी ग्लैंड्स। इन मैक्सिलरी ग्लैंड्स फ्लूइड कलेक्ट्स विद इन द ट्यूब्यूल्स फ्रॉम द सराउंडिंग ब्लड ऑफ द हीमोलिम्फ hemocele and this primary urine is modified substantially by selective reabsorption and secretion as it moves through the excretory system and the rectum. Insects have malpighian tubules and malpighian tubules are attached to the gut. Excretion involves the active transport of potassium ions into the tubules from the surrounding hemolymph and the osmotic movement of the water that follows. Nitrogenous waste is the uric acid also enters the tubules. As the fluid moves through the malpighian tubules, some of the water and certain ions are
recovered. All of the uric acid is passed into the gut and out of the body. And diagram of the Malpighian tubules, 28.13. Malpighian tubules removes nitrogenous waste. Figure 28.13, students. This is a diagram of Malpighian tubule. Malpighian tubule remove nitrogenous waste, that is the uric acid, from the hemocele. Various ions are actively transported across the outer membrane of the tubule, and water follows these ions into the tubule and carries amino acid, sugars, and some nitrogenous waste along. Passively, some water ions and organic compounds are reabsorbed in the basal portion of the Malpighian tubule and the hindgut. The rest are reabsorbed in the rectum. Uric acid moves in the hindgut and is excreted. Malpighian tubules are present at the junction of the hindgut and the midgut in case of the insects. And active transport ke through jo hai potassium ya ions jo hai wo andar move karte hain. Water bhi andar move karega, koi zaruri jo substances honge. Water hai, potassium hai, sodium hai, koi sugar hai, amino acid, wo reabsorb ho jayenge. Aur uric acid jo hai wo hindgut ke andar enter ho jayega aur wahan se remove out ho jayega. Wahan se outside jo hai defecate ho jayega. Next is the coxal glands. The next topic, coxal glands, also called the coxa mean hip glands. So the coxal glands are common among the arachnids. Arachnids are the spiders, scorpions, and ticks and the mites. And these spherical sac resemble annelid nephridia. Spherical in form hote hain, nephridia ki tarah ke hote hain functioning mein. Wastes are collected from the surrounding hemolymph of the hemocele and discharged through pores from one to the several pairs of appendages near the proximal joint, cogs of the leg. Recent evidence suggested that coxal gland may also function in the release of pheromones. Pheromones are the chemical substances that are released by one member of a species and received by the other member of the same species. So other arachnoid species have Malpighian tubules also instead or in addition to coxal glands. In some of these species, however, Malpighian tubules seem to function in silk production rather than in the excretion. Now the figure 28.4, coxal gland is arachnoid is shown. First in A, and the gut and the excretory system of a spider. एक spider को show किया गया है जिसके अंदर जो है coxal glands को दिखाया गया है और उसकी midgut दिखाई गई है, Malpighian tubules भी साथ ही दिखाई गई हैं and then जो है वो anus दिखाया गया है. Next देखें इसको coxal glands को अलग से करके दिखाया गया है डिटेल में. इन फिगर बी के अंदर coxal gland muscle attached to the thin secular filtration membrane. These muscles promote filtration and fluid flow by contracting and relaxing along the tubular duct. Water and the solutes are reabsorbed along the tubular duct. Accessory glands हैं देखें और फिर जो है dorsal dilation दिखाई गई है, ventral dilation है. Then जो है coxal glands हैं. Coxal glands के साथ जो है आपको दिखाया गया filtration membranes हैं और black arrows जो हैं वो पाथ ऑफ जो है फ्लूइड जो है वो दिखा रहे हैं और एसेस डक्ट्स के थ्रू जो है वो एंड पे जो है वो बाहर जो है जाता हुआ दिखा रहे हैं ट्यूबुलर डक्ट के एंड पर. ऑस्मो रेगुलेशन इन केस ऑफ द इनवर्टिब्रेट्स. इन केस ऑफ एनी प्रॉब्लम देन यू कैन आस्क.